हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर वंदना गुप्ता और मैं एक होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ। तो दोस्तों, बारिश का सीजन चल रहा है और जैसा कि आप जानते ही हैं कि बारिश अपने साथ ढेर सारी खुशियाँ लेकर आती है, लेकिन साथ ही ढेर सारी बीमारियाँ भी लाती है। और जो बारिश के सीजन में हम देखते हैं, जो सबसे ज्यादा कॉमन प्रॉब्लम है वो है सर्दी खांसी की और वायरल फीवर की। तो दोस्तों, वायरल फीवर के ऊपर तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आपको उससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, जिसमें मैंने बताया है कि टॉप 5 होम्योपैथिक मेडिसिन कौन सी हैं जो हमें लेनी चाहिए, तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया है, तो आप उस लिंक पे क्लिक करके वहां पे वो वीडियो देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रेनी सीजन में जो सर्दी खांसी होती है उसके लिए ऐसे कौन से टॉप 5 होम्योपैथिक मेडिसिन है जो बहुत ही इफेक्टिव है। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। तो जो नंबर 1 मेडिसिन है वो है डल कैमेरा 30। तो अगर कुछ भी आपको बारिश के सीजन में या चेंज ऑफ वेदर हुआ है, या आप बाहर गए और बारिश की ठंडी हवा लगी है जिसमें नमी है और उसकी वजह से अगर आपको सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती है, तो आप ये मेडिसिन ले सकते हैं। इसमें क्या होता है, नाक जाम रहती है, एकदम नोज ब्लॉक रहता है और खांसी बहुत होती है। और जब खांसते हैं तो खांसते समय बलगम बहुत निकलता है, और जो बलगम होता है वो गाढ़े पीले रंग का होता है, और जो नाक से भी जो नेजल डिस्चार्ज होता है वो भी गाढ़े पीले रंग का होता है। तो अगर ये लक्षण है तो आप डल कैमरा 30 ले सकते हैं। 4 गोलियां दिन में 3 बार ले लीजिए, 3 से 4 दिन के लिए। और अगर आप लिक्विड फॉर्म में ले रहे हैं तो 1 बूंद ले लीजिए दिन में 3 बार 4 दिन के लिए। और जो सेकेंड मेडिसिन है वो है रस्टॉक्स 30। तो दोस्तों, अगर आप बारिश में भीग गए हैं और अगर आपको ठंडी हवा लगी है बारिश की, तो उसकी वजह से अगर आपको कुछ भी सर्दी खांसी होती है तो आप रस्टॉक्स 30 ले सकते हैं। इसमें छींकें आती हैं, नोज ब्लॉक रहता है, और यहाँ पे खांसी जो है वो ड्राई होती है, एकदम सूखी खांसी होती है, और रात के समय बहुत होती है सूखी खांसी। तो रात की आधी रात से लेके सुबह तक खांसी बहुत ज्यादा रहती है, तो पेशेंट सो नहीं पाता है और सांस लेने में तकलीफ होती है, एकदम थकावट सी लगती है और बहुत रेस्टलेस रहता है पेशेंट। तो अगर ये सब लक्षण है तो आप रस्टॉक्स 30 ले सकते हैं ना। जो थर्ड मेडिसिन है वो है अकोनाइट 30। तो जैसे अगर आप एकदम जैसे मौसम बदला है या बारिश के सीजन में या हवा लगी आपको और एकदम से जो सर्दी खांसी होती है, एकदम तुरंत होती है कि अभी हवा लगी और तुरंत से एकदम सर्दी शुरू हो गई या खांसी शुरू हो गई, तो इस कंडीशन में आप अकोनाइट 30 ले सकते हैं। वो 4 गोलियां दिन में 3 बार ले लीजिए, ठीक है, या फिर 1 बूंद दिन में 3 बार ले लीजिए 3 से 4 दिन तक। नौ जो फोर्थ मेडिसिन है वो है एलियम सीपा 30। तो एलियम सीपा 30 आप, इसमें क्या होता है कि नाक से पानी बहुत बहता है, आंखों से भी पानी आता है, नाक से भी पानी आता है, और नाक से जो पानी आता है वो बहुत ही तेज होता है। तेज मतलब एक्रिड होता है, वो आपका ये छिल जाता है, इतना वो तेज होता है, ये आपका ऐसे लगेगा छिल गया है, जलन हो रही है, बहुत छींकें आती हैं। ठीक है, तो अगर ये सब कंडीशन है तो आप एलियम सीपा 30 ले सकते हैं। 4 गोलियां दिन में 3 बार ले लीजिए 3 से 4 दिन तक के लिए, या फिर आप 1 बूंद दिन में 3 बार ले लीजिए 4 दिन तक के लिए, आपको डेफिनेटली आराम मिलेगा। और जो 5th मेडिसिन है वो है एंटीमोनियम टाट 30। तो ये बेसिकली खांसी के लिए दिया जाता है। ठीक है, इसमें खांसी क्या है कि मतलब जब पेशेंट खांसता है तो घड़घड़ घड़घड़ की आवाज आती है, ऐसे लगता है कि बहुत ज्यादा बलगम जमा है अंदर छाती में और खांसेंगे तो बहुत सारा निकलेगा, ऐसा लगता है। लेकिन जब पेशेंट खांसता है, इतना खांसता है, लेकिन जब बलगम निकलता नहीं है बाहर, बलगम बहुत ही थोड़ा सा निकलता है। ठीक है, और बहुत घड़घड़ घड़घड़ की साउंड आती है और सांस लेने में बड़ी तकलीफ होती है, और खांसते खांसते पेशेंट बहुत थक जाता है, नींद बहुत आती है। तो अगर ये सब कंडीशन है, ये सब लक्षण है, तो आप एंटीम टाट 30 ले लीजिए। ठीक है, 4 गोलियां दिन में 3 बार ले लीजिए, और लिक्विड फॉर्म में लेना चाहते हैं तो 1 से 2 बूंद ले लीजिए दिन में 3 बार 4 दिन तक, तो डेफिनेटली आपको आराम मिलेगा। तो ये थे टॉप 5 होम्योपैथिक मेडिसिन जो आप रेनी सीजन में होने वाली सर्दी खांसी के लिए ले सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव है, इसका कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, और बच्चों से लेके बड़ों तक पे ये बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत अच्छा असर करती है। ठीक है,
तो दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए मेरे इस वीडियो को और प्लीज शेयर कीजिए ताकि जरूरतमंद लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे इस चैनल को ताकि मैं इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचा सकूं। तब तक के लिए धन्यवाद।